वेलकम टू होटल इंडिया दोस्तों, मेरा नाम है समीर और आज हम स्कैन करने वाले हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट। और इसे स्कैन करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं हमारा होटल का MX900 जो काफ़ी बढ़िया डिवाइस है। तो दिखाते हैं आपको तरीका स्कैन करने का। ये गाड़ी है मारुति की, टूर्स मॉडल है स्विफ्ट का। तो इसमें प्रॉब्लम था मेरा कि जब ओवरटेक के टाइम पिकअप लेना तो मिस हो रहा था, गाड़ी बंद पड़ रही, पिकअप नहीं ले रही थी। और सीएनजी पे तो बिल्कुल ही नहीं चल रही थी, 1 मिनट 1 सेकंड भी नहीं चल रही थी सीएनजी पे। तो इसका हेड का प्रॉब्लम, मतलब हेड का काम करके लिया वाल का, और कॉइल चेंज करा था। तो फिर कॉइल चेंज करने के बाद भी ऐसा हो गया कि मेरा बैड लक बोलो तो वो कॉइल ख़राब निकली। इस गाड़ी में रैंडम मिसफायर आ रहे हैं और वो किस वजह से आ रहे हैं वो हम इस टूल के ज़रिए डायग्नोस करके चेक करते हैं। तो पहले जाते हैं डायग्नोस्टिक में हम सर्च करते हैं मारुति सुजुकी। ओके, अगर आपको रिपोर्ट देनी है तो यहाँ पर आपका जो जॉब कार्ड रहेगा वो जॉब कार्ड का नंबर डाल दीजिए। अगर रिपोर्ट नहीं देना है तो स्टैंड अलोन करके ओके करके एंटर हो जाइए, ठीक है। और अभी हम सिस्टम सिलेक्शन करते हैं, कंट्रोल यूनिट, इंजन पावर ट्रेन, KL6 ट्रबल कोड, ठीक है। तो ये गाड़ी हमारी पेट्रोल CNG है, कंपनी फिटेड है, जिसमें इग्निशन कॉइल B प्राइमरी सेकेंडरी सर्किट ये कोड बन रहा है P0352। ये जो कोड है ये पेंडिंग में आ रहा है और गाड़ी में चेक लाइट भी आ रही है। और गाड़ी जैसे ही हमारे 1000 या फिर 2000 RPM पे आती है ना, तो गाड़ी झटके मारती है और आइल्डिंग में भी कभी कभी झटके मारती है और रैंडम मिसफायर करती है। तो हमने चेक किया इस गाड़ी में जो ओरिजिनल जो कॉइल थी, जो नई वाली रिप्लेस किए थे, उसका प्रॉब्लम था। ये ओरिजिनल कॉइल, इसे रिप्लेस करने के बावजूद भी वो कॉइल डैमेज निकली। ये दूसरी वाली कॉइल हम इसमें फिट कर रहे हैं और अभी हम फॉल्ट कोड को इरेज करते हैं। इरेज फॉल्ट कोड, यस यस। तो इस तरीके से हमने इस गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व किया है और कस्टमर का रिव्यू भी आपको दिखाता हूँ कि कस्टमर का कहना क्या है, पहले क्या प्रॉब्लम था और अब वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वैसा पिकअप नहीं किया था मैं, ऐसा ज़बरदस्त पिकअप ले रही ना। मैं तो कॉइल अपना क्या बोलते हैं, क्लच प्लेट बदलने के सोच रहा था, मैं पिकअप नहीं ले रहा हूँ। हाँ देखो ना, देखो फायर भी नहीं रख रहे दे रहा अभी एक्सीलेटर पे। क्या बोलते सर, हो गया प्रॉब्लम सर? हाँ, 6 नंबर हो गया।